एजुकेशन में आज मैं आपके लिए लाया हूँ नई वीडियो। यूपीएस कंप्यूटर ऑपरेटर जो एग्ज़ाम हुआ था हाल ही में, अभी इसका जो कंप्यूटर टेस्ट हुआ था तो उसकी लिस्ट जारी कर दी गई है। और खुशखबरी, जिन बच्चों का टाइपिंग टेस्ट में पास हो गया उनकी लिस्ट जारी हो गई है। रिजल्ट आज डेट में आ चुका है। तो देखने के लिए आप मेरे साथ मेरे चैनल बने रहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करें। तो मैं नई नई वीडियो ऐसे लाता रहता हूँ। कुछ समय के लिए मैंने वीडियो बंद कर दी थी, तो मैं वीडियो लानी शुरू कर दी है। तो आपको रिजल्ट कैसे चेक करना है, कट ऑफ कितनी गई है इसकी, और जिन बच्चों का नाम है आप लिस्ट में चेक कर सकते हैं। सरकारी.com पाने के बाद आपको लिंक इसका डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, तो वहाँ भी जाकर चेक कर सकते हैं। आने के बाद आप इस साइट पर आ जाएंगे। इस साइट में आप देख सकते हैं जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की डेट आई थी इसकी 13/8/2019 की। उसके बाद आप देख सकते हैं रिजल्ट नीचे गिरा। रिजल्ट पर क्लिक करने के बाद ये आपकी लिस्ट दिखाई देगी। जिन बच्चों की लिस्ट में नाम है वो आप चेक कर सकते हैं। ये आपकी टोटल लिस्ट 114 143 बच्चों की टोटल लिस्ट जारी की है, अलग अलग शिफ्ट वाइज में, जैसे कि उनका सेक्शन वाइज चेंज हुआ था। और आप कट ऑफ देख सकते हैं, कट ऑफ कितनी गई है इसकी। कट ऑफ क्लिक करेंगे, तो क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे आके जी आपका पिछड़ा वर्ग है, तो देखते हैं पिछड़े वर्ग में आपकी कितनी गई थी। कुल पद संख्या 360 थी। जिन बच्चों को लिए जो लिया गया है वो 36, महिलाओं के 72, अनुसूचित जाति 280 और जनजाति की 260। तो आपकी जो वैकेंसी है टोटल पूरी कंप्लीट हो चुकी है, यानी कि अब ये देख सकते हैं नीचे कट ऑफ कितनी है। पिछड़े वर्ग की 136, अनुसूचित जाति की 122 और जनजाति की 82 पे। और महिला की भी आप देख सकते हैं 125 पे, 110, 193। सटीक जानकारी लेने के लिए आप मेरे चैनल से बने रहिए। और आपकी ये जो PDF है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, आप वहाँ पे जाकर चेक कर सकते हैं। तो कैसी लगी दोस्तों वीडियो आपकी? कि नई नई वीडियो ऐसी अपडेट रहने के लिए, देखने के लिए मेरे चैनल से बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब, शेयर, लाइक ज़रूर करिएगा। धन्यवाद दोस्तों।